हेलो एवरीवन, ये मेरा फर्स्ट वॉइस ओवर वीडियो है और मैं हूँ अपने नाना के घर। तो नाना के यहाँ 2 गाय हैं और इसमें से ये वाली गाय है जो 9 मंथ्स प्रेग्नेंट है। तो यहाँ बस कुछ ही दिनों में एक छोटा सा काल्फ होगा। नाना इसको फुल ट्रीटमेंट देते हैं ताकि ये कंफर्टेबल फील करे। इसे थोड़ा उठने बैठने में प्रॉब्लम होता है पर माँ होती ही इतनी स्ट्रांग है, वो चाहे इंसानों की हो या जानवरों की। तो वेट करते हैं एक छोटे से काल्फ की और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।